बैलेंसिंग बैक साइड एंड फोर साइड, ये लास्ट टॉपिक अपना चल रहा था, उसको ही हम कंटिन्यू बैलेंसिंग। बैक साइड एंड फोर साइड सो बैक साइड एंड फोर साइड में that D1, that D2, that alpha, alpha, ये P point, ये हमने लिखा था last time. करेक्ट स्टाफ रीडिंग ऑन ए दैट ए स्टाफ दैट बी स्टाफ इट इज इक्वल्स टू दैट इज एक्स दैट एक्स वन वाई वन वाई टू x2 so x1 minus y1 correct staff reading on b is equals to x2 minus y2 true rl difference between a and b it is equals to x1 minus y1 minus of x2 minus y2 x1 minus y1 minus x2 plus y2 so आप इसको इस तरह भी लिख सकते एक्स वन माइनस एक्स टू एक्स वन माइनस एक्स टू अगेन माइनस ओके अगेन माइनस माइनस वाई वन माइनस कॉमन निकाल लिया ओके एक्स वन माइनस एक्स टू वाई वन प्लस वाई टू तो यहां पे एक्स वन माइनस एक्स टू अगर यहां से माइनस कॉमन निकाल लिया मैंने बाहर तो y1 का कॉमन निकल जाएगा और y2 के लिए माइनस आ जाएगा इस तरह मैं इसको बोल सकता x1 माइनस x2 माइनस y1 माइनस y2 ओके और मैंने ये बताया था व्हेन d इज इक्वल्स d1 इज इक्वल्स टू d2 तब अल्फा इट इज इक्वल्स टू अल्फा रहेगा tan अल्फा इज इक्वल्स टू tan अल्फा यानी व्हेन y1 इज इक्वल्स टू y2 y1 is equals to y2 कब आएगा जब d1 tan alpha it is equals to d2 tan alpha रहेगा तब क्या बोल सकता मैं d1 is equals to d2 के टर्म्स में ये रहेगा तभी ओके ओके गाइस ओके इसके नीचे की एक नोट लिखी थी क्या हमने आई थिंक सो इसके यहां तक हुआ था है ना इसके नीचे नोट लिखी थी क्या इफ इट इज रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट ये लिखा था क्या नहीं लिखा था नहीं सर ओके ओके लिखो फिर व्हेन इट इज रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट द ट्रू आरएल डिफरेंस व्हेन इट इज रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट द ट्रू आरएल डिफरेंस द ट्रू आरएल डिफरेंस
the true RL difference. The true RL difference. When it is required to calculate the true RL difference. The true RL difference. True RL difference. Difference. Between two sessions. Between two sessions. Between two stations. When they are at equal distance. When they are at equal distance. Equal distance. From the instrument. From the instrument. Taking backside on A and foreside on B. When they are at a equal distance, when they are at a equal distance, yani D1 is equal to D2, they are at a equal distance from the instrument, taking backside on A and foreside on B. The error due to line of collimation. The error due to line of collimation, curvature, and refraction. फिर से बताता ना. The error due to line of collimation, comma, curvature, and refraction. and refraction will be eliminated okay guys, eliminate kar dete. Okay, agar kya hai distance same hai, क्या क्या एलिमिनेट हो जाएगा? रिफ्रैक्शन करेक्शन इज एलिमिनेटेड, कोलिमिनेशन करेक्शन इज एलिमिनेटेड, एंड कर्वेचर करेक्शन इट इज एलिमिनेटेड. दैट थ्री करेक्शंस आर एलिमिनेटेड. अब ये थ्री करेक्शंस क्या है सामने देखेंगे अपन. ओके, वन एग्जांपल. This is staff that A and B that P. अब ये देख रहा मैं, तो ये 1000 100 meter, और एक 1000 meter. एक मिनट है, ये 100 meter पे है, ये आपका थोड़ा दूर है, यहाँ पे नहीं दिख रहा, नहीं दिखा सकते अपन उतना. 1 मिनट.
दैट ए बी थाउजेंड मीटर दैट हंड्रेड मीटर इस तरह का कुछ ये आ रहा है यहाँ पे रीडिंग है 1.65 दैट इज 250.50 आरएल दैट इज 250.200 ओके तो ये आपका अल्फा है और यहाँ पे रीडिंग है 2.05 What is the angle, angular and linear error? What is the angular and linear error? In the collimation. In the collimation. In the collimation. ये क्वेश्चन है गाइस ओके ये इसका फिगर है क्वेश्चन का फिगर सॉल्यूशन सबसे पहले आरएल डिफरेंस आरएल डिफरेंट बिटवीन टू स्टेशंस stations is equals to 2.05 and a station difference 2.05 minus 1.65 2.05 minus 1.65 आप बोलेंगे सर ये तो यहाँ पे तो ये है 250.20 yes that is not a true RL difference RL difference okay so RL difference So that is nothing but a 0.4 meter. 0.4 meter. The next true RL difference. True RL difference between two stations. That is error, huh? 250.5 minus 250.200 that is 0.3 meter 0.3 meter so error due to collimation 0.4 minus 0.3 0.1 error due to collimation which collimation alpha That is nothing but a collimation. E of collimation is equals to RL minus true RL difference. Okay, incorrect RL minus true RL difference. It is equals to 0.1 meter. That is error. Now, error due to collimation. That is linear error. आपको क्या पूछा है? Linear and angular. Linear and angular.
ओके लीनियर एरर इन द लाइन ऑफ कोलिमिनेशन. नेक्स्ट व्हाट इज एंगुलर नाउ angular error in line of collimation. Collimation it is equals to tan alpha, it is equals to e of collimation to the d. Tan alpha it is equals to alpha is equals to tan inverse of e of collimation to the d. That is nothing but tan inverse minus 0.1, sorry, tan inverse of 1 0.1 divided by 1000 meter. How much alpha it is equals to? That is angular. इसको सेकंड में जो भी आंसर आएगा उसको सेकंड में कन्वर्ट करना. सेकंड में एंगुलर रहेगा आपका. दैट इज एलिमिनेशन कोलिमिनेशन सॉरी कोलिमिनेशन एरर गाइस. How much? Tan inverse 0.1 to the thousand. 5.23 into 10 to the power of minus 3. उसको किन्हीं क्या करो आप डिग्री में निकालो. डिग्री डिग्री वाला ऑप्शन रहता है कैलसी में, लेकिन आपके गेट कैलकुलेटर में कैसे रहता है वो देखना पड़ेगा. 20.63. गेट कैलकुलेटर में कैसे निकालते हैं? Nice. गेट कैलकुलेटर में भी निकालते आने को ना 10^-3 ना 0.0573. इसको डिग्री में अगर कन्वर्ट करना है यहाँ तो कुछ भी नहीं है. रेडियन में वैल्यू डाल के देखता हूँ 0.0057. यहाँ पे नहीं होता डायरेक्ट. डायरेक्ट आप कैसे निकालोगे फिर इसको कन्वर्ट कैसे करोगे आप देखना पड़ेगा इसका कन्वर्जन. हाँ लेकिन ठीक है तो भी अपने को पता रहने को ना कि ये रेडियन में अभी निकल रहा ना 0.0573 दैट इज रैड. आप बोलोगे सर रेडियन का डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए
180 यानी 180 बाय पाई कर देंगे, सो 180 बाय 3.14 कर दिया तो कितना था, जीरो जीरो आने को ना, 0.0573, यहाँ पे और एक जीरो ना, 0.328 आ रहा है। नहीं इसे भी नहीं हो रहा, और डिग्री सेकंड, सेकंड 0.328 आ रहा ना, जीरो पॉइंट हाँ थ्री सर, एट नहीं, अपने को 20 सेकंड आंसर आने को ना, ठीक है देखते क्या होता, इसका कैसे कन्वर्जन आता देखते, दैट इज इन रेडियन, ओके दैट इज इन रेडियन। नेक्स्ट नेक्स्ट करेक्शन, ये कोलिमिनेशन करेक्शन इस तरह आप निकाल सकते हो, ओके कोलिमिनेशन करेक्शन देन कर्वेचर करेक्शन दैट इज इंपॉर्टेंट, ओके कर्वेचर वेरी इंपॉर्टेंट। करेक्शन फॉर कर्वेचर, करेक्शन फॉर कर्वेचर दैट इज सीसी, करेक्शन फॉर सर्व कर्वेचर दैट इज सीसी। अब क्या पे कहाँ पे है, यहाँ पे कुछ तो भी आपका ये है ऑप्शन है, और आपको क्या निकालना है कि ये आपको इस तरह निकलना है, दैट इज ए दैट इज बी, ये आपका क्या है सी डैश दैट इज नथिंग बट अ कर्वेचर करेक्शन। 1 मिनट गाइस, 1 मिनट, ओके कर्वेचर करेक्शन इसी है, आदत है बसक की तो बसक से ही जल्द से जल्द होता है, ओके आदत बिल्कुल भी एस की नहीं है। 1 मिनट, दैट ए दैट सी दैट इज रेडियस, रेडियस ऑफ द अर्थ, ये बी
और ये डी, ओके, और ये आपका डी डैश, ये भी एक आर है, और यहां से लेके यहां तक का भी आपका एक आर है रेडियस। हॉरिजेंटल, लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन। सब व्हाट इज एडी, व्हाट इज एडी, सो व्हाट इज ए बी, इट इज नथिंग बट डी, इट इज नथिंग बट हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। इन किलोमीटर्स, इन किलोमीटर्स, ओके। देन बी सी, व्हाट इज बी सी, बी सी, ओके, बी सी, इट इज इक्वल टू सी सी, सॉरी बी डी इज इक्वल टू, बी डी इज इक्वल टू सी सी, सी सी इज नथिंग बट कर्वेचर करेक्शन। कर्वेचर कर्वेचर करेक्शन, दिस इज सी सी, दैट इज कर्वेचर करेक्शन। कर्वेचर करेक्शन, ओके। आफ्टर दैट डी सी इट इज इक्वल टू ए सी, डी सी इट इज इक्वल टू ए सी बाय आर आर रेडियस। अर्थ 6370 किलोमीटर्स, रेडियस ऑफ अर्थ, अर्थ हैव अ टू डायमीटर्स बट रेडियस, एवरेज रेडियस इज वन ओनली, 6370। व्हाट इज द टू डायमीटर्स, 1200 एंड 12,000 एंड 12,000। इससे आपका सर्वे पता चलता है मुझे, सर्वे कितने दिन से चालू है अभी? 1,271,3 किलोमीटर एक है और एक वन टू 1,275,6। सेवन, 1 to 7 इट्स कॉमन, 1 to 7 इट्स कॉमन, 13 एंड, और 56। यस, 13 एंड 56, ये याद रहने को ना, 1 to 7, 1 to 7 ये कॉमन है, 1 to 7, ओके, 12,700, 13 से लेके 12,056, 13 कहाँ पे है? इक्वेटर, पोलार पोलार हाँ पोलार है, पोलार है, वही पूछ रहा था मैं, इक्वेटर में है या पोलार में है? पोलार कम है, पोलार, और इक्वेटर बड़ा है, किस कितना बड़ा है, 43 किलोमीटर बड़ा है, कितना बड़ा है ये भी जरूरी है, 43 किलोमीटर बड़ा है। अगर आपको पोलार का याद है डायमीटर, पोलार का डायमीटर कितना है, 13, क्या 13, 1 to 7 13, 1 to 7 13, यानी 12,713 तेरा अगर है तो +43 कर दो, इक्वेटर का मिल जाएगा, इक्वेटर का मिल जाएगा। लेकिन एवरेज डायमीटर कितना है, एवरेज डायमीटर, एवरेज रेडियस इज इक्वल टू 6370, ओके, 6370, ओके। So, यहां पे क्या किया गया है? फिर 6370 कैसे आया, इंटू टू कर दो, कितना आता, 2 कर दो, कितना आता डी डी डैश, डी डी डैश,
डायमीटर ऑफ द अर्थ। कंसिडरिंग कंसिडरेड एवरेज, दोनों का एवरेज 1, 3 और 5, 6 का एवरेज, लेकिन एवरेज वैसे होता नहीं है, लेकिन उन्होंने लिया है कंसिडरेड 12742 किलोमीटर्स। आप बोलेंगे सर ये कैसे क्या 4240 है, 42 है वो एक्चुअली, उसका ही राउंड अप करके 6371 होता एक्चुअली, बट उसको 70 कर दिया गया। अरे किलोमीटर से क्या होता। ओके सो अभी करेक्शन क्या है, और ये ऐसी ही क्यों है, आप आपके जगह से अगर कहाँ का व्यू देख रहे, आप यहां पे हो और आपको यहां पे लाइट हाउस दिख रहा है, लाइट हाउस आप हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस देख रहे हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस आपको डायरेक्ट दिखेगा, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस डायरेक्ट दिखेगा, तो डायरेक्ट हॉरिजॉन्टल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन यानी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस दिखेगा कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में रहता है, लेकिन वो हॉरिजॉन्टल है क्या, दैट इज नॉट अ हॉरिजॉन्टल, वो क्या है, कर्व में है, कर्व में है, ओके कर्व में है। तो एरर कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस का, सी सी इज द एरर, विच एरर, एरर ऑफ कर्वेचर, एरर ऑफ कर्वेचर, तो वो सीसी आपको निकालना है, सीसी इज नथिंग बट बीडी आपको निकालना है, एंड डीबी, डीबी आपको फाइंड करना है, तो हाउ कैन वी फाइंड डीबी, बी सी स्क्वायर, ऑब्वियसली बी सी स्क्वायर इट इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर प्लस ए बी स्क्वायर, ये तो कोई भी बच्चा भी बता देगा, लेकिन अभी ये क्या है मेरा आर BC यानी क्या है, आर प्लस डी बी है, डी बी ओके आर प्लस डी बी, आर वाई आर सी डी इट इज नथिंग बट आर एंड डी बी इट इज नथिंग बट सी सी, आप यहां पे इस तरह इसको बोल सकता सी डी मैं बोल सकता स्क्वायर ए सी स्क्वायर प्लस ए बी स्क्वायर इट इज इक्वल टू। अब ए बी मेरा क्या है, ए बी मेरा एक डिस्टेंस है, कौन सा डिस्टेंस है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, इट इज इक्वल टू डी, आप बोलेंगे सर दो दो डी डिस्टेंस गाइस, डी टेक इट स्मॉल डी, यहां पे डी बड़ा डी लिया है तो टेक इट स्मॉल डी, डिस्टेंस इज डी, सो ए सी, ए सी यानी आर स्क्वायर प्लस स्मॉल डी स्क्वायर इट इज इक्वल टू आर प्लस सी सी होल स्क्वायर, क्या हो जाएगा यहां पे आर स्क्वायर प्लस ट्वाइस ऑफ आर इंटू सी सी प्लस सी सी स्क्वायर इट इज इक्वल टू आर स्क्वायर प्लस डी स्क्वायर इट इज इक्वल टू सी सी, मुझे चाहिए अभी सी सी, तो मैं आर स्क्वायर कैंसिल कर सकता क्या डायरेक्टली, हाँ कर सकता, दोनों टर्म पॉजिटिव पॉजिटिव है, आर स्क्वायर मैं कैंसिल कर सकता। अब यहां पे क्या बचा, यहां पे ट्वाइस ऑफ सी सी इट इज इक्वल टू सी सी स्क्वायर और आर सी सी स्क्वायर, ओके सो ये क्या हो सकता गाइस, यहां पे क्या है अभी डी स्क्वायर, डी स्क्वायर और ट्वाइस ऑफ आर सी सी मैं लिखता। अब आर स्क्वायर आप बोलेंगे सर आर स्क्वायर खा लिया क्या फिर, ओके आर स्क्वायर खा लिया, क्यों खा लिया, बिकॉज ऑफ आर स्क्वायर वैल्यू इज वेरी स्मॉल, सी सी स्क्वायर
वैल्यू इज वेरी स्मॉल. बहुत स्मॉल वैल्यू है. सो निग्लेक्टिंग, मेरी भी लाइट लग रहा है अभी. ओके, यानी डीम लाइट चालू हो रहा है. सो सी सी इज इक्वल्स टू डी स्क्वायर बाय टू आर. वॉट इज टू आर नाउ? टू आर इज नथिंग बट CC value is very small, so neglect this compared to the diameter of earth. Okay, compared to the Q, ye kar neglect kare compared to the diameter of earth. Okay, so what is 2R now? 2R it is nothing but a D, yeah. Diameter of earth. Diameter of earth is equals to guys 12740 भी लिख सकता मैं और 2 भी लिख सकता. तो ये जो है मेरा ये डिस्टेंस जो भी देखे रहता वो मुझे कैमे देखे हो ना किलोमीटर में है. तो इसको मैं कैमे कन्वर्ट करूँ, इसको मुझे ये किलोमीटर का मुझे मीटर में चाहिए. इसके लिए मैं क्या करूंगा, 1000 से इंटू कर दूंगा तो मुझे मीटर में मिल जाएगा. क्योंकि ये डिस्टेंस मेरा अभी कैमे है, डिस्टेंस इट इज इन किलोमीटर, एक किलोमीटर में डिस्टेंस है. किलोमीटर का मुझे मीटर में कन्वर्ट करना है. ये अभी मेरा कायम है, ये मेरा किलोमीटर में है. तो मेरा किलोमीटर में है, दैट इज इन किलोमीटर. तो किलोमीटर का मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 1000 से आपको इंटू करना पड़ेगा. तो क्या होगा, 0.0785. डी स्क्वायर दैट इज सी सी 0.07857850 क्या है, 7850 केजी पर मीटर क्या है. स्टील की डेंसिटी, यस एग्जैक्टली, वो भी आप याद रख सकते हैं कि 7850 स्टील की डेंसिटी 0.07850 डी स्क्वायर. इट इज द कर्वेचर करेक्शन, स्टील की डेंसिटी आपको याद तो रहती है 7850 केजी पर मीटर क्यूब. सो 7850 0.07850 इनटू डी स्क्वायर इट इज नथिंग बट इन मीटर में आपका क्या रहेगा, सीसी कर्वेचर करेक्शन. ओके, याद तो रहने को ही होना, समझा ना ये क्यों कैसी है. तो यानी कुछ प्रॉब्लम नहीं थी ना कर्वेचर करेक्शन, मैंने तो मिटा दिया अभी. ये क्या था एक्चुअली, एग्जांपल लेंगे तो बहुत अच्छे से समझेगा, एग्जांपल लेंगे तो बहुत अच्छे से समझेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. नोट, ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ कर्वेचर, नोट गाइस, ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ कर्वेचर एन ऑब्जेक्ट object which is sighted appeared to be smaller than which is sighted yani dekh rahe hum usko, sight kar rahe usko dekh rahe hum. Okay, wo which is sighted appear to be smaller than really it is. Really it is. Really it is. अरे बहुत दूर रहेगा लेकिन लगेगा अरे पास ही तो है, दूर है एक्चुअली लेकिन क्या है, हायर डिस्टेंस अपेयर्ड स्मॉल. ओके, एंड यहां पे लिख लो आप ऑलवेज नेगेटिव कर्वेचर करेक्शन, इट इज ऑलवेज नेगेटिव. Always negative. Higher the distance, okay.
हायर डिस्टेंस अपेयर स्मॉलर स्मॉलर अपेरियंस. ओके नेक्स्ट करेक्शन ऑफ रिफ्रैक्शन. नेक्स्ट करेक्शन ऑफ रिफ्रैक्शन कोलिमिनेशन देन कर्वेचर एंड देन रिफ्रैक्शन एंड देन कंबाइन खत्म. ओके यहाँ पे आपका क्या हो रहा, आपका लेवलिंग खत्म होते होते आ रहा है गाइस. ओके नेक्स्ट करेक्शन फॉर रिफ्रैक्शन दैट इज डिनोटेड बाय सी आर. दैट इज डिनोटेड बाय सी आर. हाँ वन मिनट. हाँ रिफ्रैक्शन जो अभी अपन हमने थोड़ी देर पहले निकाला था सर्कल, उसको फिर से निकालना पड़ेगा. आप उसी में एडजस्ट हो रहे होंगे तो लिख लो, या फिर से निकाल लो, फिर से निकाल लो, वही बेटर रहेगा. दैट इज आर. दैट ए दैट बी दैट डी दैट सी. ओके सो रिफ्रैक्शन यानी क्या हो जाएगा कि रिफ्रैक्ट करेगा कुछ तो भी, इधर रिफ्रैक्ट करेगा. दैट इज रिफ्रैक्शन रे. रिफ्रैक्शन रे इट इज वेरी सिंपल. रिफ्रैक्शन रे इट इज वेरी सिंपल. सी आर it is equals to 1/7 of cc. cr is equals to 1/7 of cc. 7th cloud mein hai ye. 7th cloud. 7th cloud rehta hai kya? 8th cloud rehta hai english mein. 7th aasman rehta hai hindi mein. okay to apne liye 7th cloud. okay 7th cloud it is equals to 0.07850 d square डिवाइड बाय 7. यानी क्या होगा 0.01122 11 12 11 22 11 22. ओके 0.00 11 22 डी स्क्वायर ऑलवेज पॉजिटिव. ऑलवेज पॉजिटिव. रिफ्रैक्शन ऑलवेज पॉजिटिव. कर्वेचर ऑलवेज नेगेटिव. अरे रिफ्लेक्ट कर रहा ना ये, आपको इधर है आपका डिस्टेंस ऐसे आपको दिख रहा है लेकिन कम होते जा रहा ना वो, यानी आप एरर आपका कौन सा एरर कम कर रहा है, वो कौन सा एरर कम कर रहा है. कर्वेचर एरर इज रिड्यूस्ड. कर्वेचर एरर आपका रिड्यूस कर रहा है. कितने से कर रहा है? 1/7 से कर रहा है. 1/7 से कर रहा है. 1/7 ऑफ सीसी जो है वो कर्वेचर का आपका करेक्शन वो रिड्यूस कर रहा है. कर्वेचर करेक्शन अगर नेगेटिव में है और कर्वेचर करेक्शन आपका रिड्यूस कर रहा है तो पॉजिटिव में रहने को ना ये. दैट्स व्हाई इट्स ऑलवेज पॉजिटिव. ऑलवेज पॉजिटिव. ओके दैट्स व्हाई इट्स ऑलवेज पॉजिटिव. ओके दैट इज सी आर. दैट इज सी आर. अब ये काम है मीटर में रहेगा. मीटर लेकिन यहां पे डी काम में डालना पड़ेगा आपको. किलोमीटर में आंसर काम में मिलेगा. सीआर काम में मिलेगा मीटर में. यहां पे भी हाँ ये काम में डालना पड़ेगा, किलोमीटर में डालना पड़ेगा क्योंकि आपने कन्वर्ट किया 1000 तो ही आपको ये हुआ है. और ये क्या रहेगा सीसी मीटर में मिलेगा आंसर. ओके प्लीज ये बराबर लिख लो, वहां पे घपला मत करो. ओके नेक्स्ट इट इज द डेविएशन और फेनोमेनन. लिखो गाइस उसके नीचे इट इज द डेविएशन और फेनोमेनन
इन विच द लाइन ऑफ साइट, इन विच द लाइन ऑफ साइट विल बी डेविएशन, डेविएटिंग, लाइन ऑफ साइट विल बी डेविएटिंग फ्रॉम फ्रॉम इट्स ट्रू पोजिशन साइन, ट्रू पोजिशन साइन. द लाइन ऑफ साइट from true position sign. कहा तक लिखा आपने? देखो मैं फिर से बता रहा, इट इज द डेविएशन और फेनोमिना, इट इज द डेविएशन और फेनोमिनान इन विच द लाइन ऑफ साइट विल बी डेविएटिंग. लाइन ऑफ साइट क्या हो रही? डेविएट हो रही, नीचे आ रही, डेविएट हो रही. इधर सीधा जाने को ना था, डेविएट हो रही, हॉरिजॉन्टल नहीं हो रही, डेविएट हो रही. ओके, डेविएटिंग from its true position, from its true position, since the line of sight is travel along with the is travel along with the rays of light, travel along with the rays of light. Okay, along with the rays of light. Rays of light. The line of sight slightly bend down. The line of sight slightly bend down toward the center. सेंटर के तरफ आ रहा, बेंड डाउन, ओके, टूवर्ड द सेंटर. ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ रिफ्रैक्शन, ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ रिफ्रैक्शन द स्टाफ रीडिंग इज ऑब्जर्व्ड, एट ऑफ बी डैश, बी डैश, बी डैश करो, बी डैश स्टॉप रीडिंग इज ऑब्जर्व बी डैश इंस्टेड ऑफ बी, बी डैश इंस्टेड ऑफ बी, ओके, इंस्टेड ऑफ बी, बी डैश इंस्टेड ऑफ बी. एंड हेंस करेक्शन इज पॉजिटिव, एंड हेंस करेक्शन इज पॉजिटिव. Note. Note. Due to the effect of atmospheric reaction, due to the effect of atmospheric reaction, sorry, refraction, atmospheric refraction, due to the effect of atmospheric refraction, the object which is sighted to appear, due to the effect of atmospheric refraction, refraction, due to the atmospheric, due to the effect of atmospheric refraction, the object which is sighted appeared, the object which is sighted appeared to be taller than actually it is, taller
टॉलर, TALER, बड़ा दिखेगा, ओके बड़ा दिखेगा, ओके किसके वजह से? रिफ्रैक्शन के वजह से बड़ा दिखेगा, कर्वेचर के वजह से पास में दिखेगा, लेकिन एक्चुअल में पास में नहीं है। इसके वजह से क्या दिखेगा? बड़ा दिखेगा, ओके टॉलर दिखेगा, लेकिन एक्चुअल में टॉलर नहीं है, ओके गॉट इट, ये ध्यान में रखो। नेक्स्ट लास्ट, कंबाइन करेक्शन, दोनों का करेक्शन, कंबाइन करेक्शन, किन दोनों का करेक्शन? कर्वेचर एंड रिफ्रैक्शन, कर्वेचर एंड रिफ्रैक्शन दोनों को मिला के क्या हो जाएगा? कंबाइन करेक्शन हो गया, ओके कंबाइन करेक्शन, दैट इज नथिंग बट सी बी भी बोल सकते हैं इसको, और सी बोल सकते हैं, सिंपली इट इज सी। सी बी और सी, सो सी इज इक्वल्स टू सी सी प्लस सी आर। अब आपको सी बी पता, सी सी पता है 0.00, सॉरी 0.0785 डी स्क्वायर प्लस 0.0112, दोनों डी का में है किलोमीटर, क्या बन जाता अभी? 0.06। अब ये माइनस में है और ये प्लस में है, ओके ये माइनस में है, इसलिए नहीं तो आप बोलेंगे दोनों का एडिशन किया तो बढ़ेगा, ऑब्वियसली बढ़ेगा अगर दोनों का एडिशन किया तो, लेकिन सीसी मेरा काम है निगेटिव, सीसी मेरा काम है निगेटिव में है, ये काम है पॉजिटिव में है, सिक्स सेवन थ्री फाइव डी स्क्वायर काय में आएगा? निगेटिव में आएगा कंबाइन, ओके यहां पे डी काय में है किलोमीटर्स में, आंसर काय में निकलेगा? सी काय में निकलेगा? मीटर्स में निकलेगा। दैट इज कंबाइन करेक्शन। ओके नोट, करेक्ट स्टाफ रीडिंग, इट इज इक्वल टू ऑब्जर्व स्टाफ रीडिंग प्लस कंबाइन करेक्शन, ऑब्जर्व स्टाफ रीडिंग माइनस 0.06735 डी स्क्वायर, 6735 डी स्क्वायर, दैट इज करेक्ट स्टाफ रीडिंग। ओके सो इससे ही फॉर्मूला बनता है डायरेक्टली, ये इससे फॉर्मूला बनता है डायरेक्टली, बस लास्ट लास्ट है गाइस, ओके अगेन 10 मिनट्स। बैटरी डाउन मत होने दो, बैटरी भी फुल चार्ज, ठीक है।
डिस्टेंस टू विजिबल हॉरिजॉन, डिस्टेंस टू विजिबल हॉरिजॉन वेरी इंपॉर्टेंट फॉर गेट एंड एमपीएससी. या आई नो दैट करा वजन. ओके सो गाइस दिस इज द डिस्टेंस एक्चुअली. ओके एक्चुअली दिस इज द डी डिस्टेंस. डी डिस्टेंस दैट कर्लिंग दैट ए डैश बी एंड ए ओ एंड दिस इज आर रेडियस and this is h height of the object height of the Eiffel tower height of the lighthouse. okay lighthouse bhi bol sakta hai. okay jab aap samundar se aa rahe aapko directly lighthouse dikh raha to wo height of the lighthouse. b it is equals to b point of horizon b point of horizon pe half ho. ए क्या है लोकेशन ऑफ ऑब्जर्वर सॉरी लोकेशन ऑफ ऑब्जर्वर पे आप हो. ओके एच इज द हाइट ऑफ ऑब्जर्वर D is the distance between A and B. What is R? Radius of curvature of Earth. What is H? H is equals to C. H is equals to C. Combined correction. और मैं इसको C भी बोल सकता. Combined correction. 0.06735 small d square. So what is D? That D. It is equals to under root of. Under root of that. Under root of h divided by that h divided by 0.6735 that is very important formula. Okay h it is in meter. यहाँ पे क्या रहेगा h it is in meter क्योंकि correction meter में रहता. ये आपको कहाँ में मिलेगा kilometers में मिलेगा. ओके किलोमीटर्स में मिलेगा. गेट 2017 सिंपल क्वेश्चन इज आस्क्ड. D1, D2. H2, sorry, H1. H2, that P. That is nothing but a horizon. A dash, ये A है, ये B है, ये B dash है.
हॉरिजॉन। सो गाइस ए बी इज इक्वल्स टू टोटल डी, इट इज इक्वल्स टू डी वन प्लस डी टू, इट इज इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ एच वन डिवाइड बाय 0.065, सॉरी 6735 प्लस अंडर रूट ऑफ एच टू 0.06735। बस इतना ही था, इतना देखा था, ये फॉर्मूला आपको चाहिए था और आपको ये देखा था कि इट इज इक्वल टू डी इट इज विच स्मॉल डी, स्मॉल डी इट इज इक्वल टू, वहां पे बिग डी होगा फॉर्मूला में, तो आप माइनस स्मॉल डी लिया तो अपन स्मॉल डी ही लेंगे, दैट इज किलोमीटर एच वन एच टू इट इज इन मीटर। ओके गेट 2017 का फॉर्मूला देख लें, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला पूछा था फॉर द वन मार्क, फॉर द वन मार्क। रेसिप्रोकल लेवलिंग अपन कल देखेंगे, ओके इसका नेक्स्ट पार्ट अपन कल देखेंगे रेसिप्रोकल लेवलिंग। आप कंबाइन करेक्शन के जितने भी प्रॉब्लम्स है अभी गेट में आए वाले प्रीवियस गेट क्वेश्चंस पर यू कैन सॉल्व, आप सॉल्व कर सकते हैं। ओके एंड फर्स्ट कल का एक ये क्लास है, कल के क्लास के बाद यहाँ पे लेवलिंग इज ओवर, लेवलिंग खत्म फोटोग्राफी स्टार्ट। ओके लेवलिंग खत्म फोटोग्राफी स्टार्ट, सर्वे ओवर। ओके ओके गाइस कल मिलते हैं मॉर्निंग 7:30 AM।